सो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है द इंसर्टिंग शो में। ये कैसे शो है जहाँ पर मैं करता हूँ सिर्फ और सिर्फ इंसर्ट। तो इससे पहले कि मैं आज का वीडियो शुरू करूँ, मैं तुम लोगों को कुछ याद दिलाना चाहता हूँ। सोनू, हमरा पे भरोसा काहे नहीं थे? सोनुआ के माई मोटकी। नहीं, अगर तुम 2017 में कोई भी सोशल नेटवर्किंग साइट्स खोलोगे तो तुम्हें इसका एक ना एक तो मिल ही जाएगा यार। नहीं, ये पता है 2017 में शायद से मेरे हिसाब से 2017 में सबसे ज़्यादा फैलने वाला चुनाव है। और एक ऐसा ही एक चुनाव 2018 में भी आया, कोई इसी दूसरे प्लेनेट से। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं उसी चुनाव के बारे में। तो ये चुनाव है ना, सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे इतनी तेजी से फैल रहा है जितनी तेजी से साला कैंसर ना फैलता हूँ। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम, लेट्स गेट स्टार्ट द वीडियो। तो जी हाँ, आज मैं बात करने वाला हूँ दामी तो कोसीता के बारे में। नहीं बहनचोद, ये 2018 के एक ऐसा चुनाव है ना जो साला सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे गन मचा रही है। और पता है ये सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे इतनी तेजी से फैल रहा है ना बहनचोद, जितनी तेजी से कैंसर भी ना फैलता हूँ। नहीं, इसके पीछे लोग बावले हो चुके हैं। नहीं यार, मुझे नहीं पता है यार, एक हरे एलियन को नाचते हुए तुम लोग को देख के क्या मजा मिल रहा है यार। नहीं, मुझे नहीं पता नहीं इसके पीछे साले बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक पागल हो चुके हैं यार, बावले का है यार। नहीं यार, मुझे बस एक बात बता दो, एक हरे एलियन को नाचते हुए देखने में क्या मजा मिल रहा है यार। नहीं यार, ये चलो ये एलियन नाच रहे वो तो सही है, पर साला अपने पब्लिक भी पागल हो चुके हैं यार। अब जैसे कि तुम इस आंटी को ही देख लो, इस आंटी को बुढ़ापे में जवानी चढ़ी है। अभी मैं तुम्हें जिस नहीं, तुम बताओ मुझे, ये सांड कहीं से तुम्हें लगता है कि ये एलियन को कॉपी कर रहे? नहीं यार, डांस करना तो सही है, चलो एलियन को कॉपी कर रहे डांस कर रहे, पर साला ये क्या है यार? कोई हवस पूरी कर रहा है अपनी यार, कोई ये सांड बन के नाच रहा है यार। नहीं, इसमें क्या मजा मिल रहा है यार? नहीं, तुम लोग मान रहे हो, तुम लोग उसको कॉपी करके वीडियो बना रहे हो, तो क्या यार, कॉपी तो करो उसको यार। तुम लोग वही सेम टू सेम सॉन्ग कर रहे हो, बस कोई कमर हिला रहा है तो कोई हवस पूरी कर रहा है अपनी यार। क्या यार? तो यार बस आज का वीडियो यहीं पर खत्म करते हो यार। अगर तुम इस इन्फेक्शन से अभी तक बचे हुए हो यार, तो इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो एंड वीडियो को शेयर जरूर करना यार, ताकि भाई की वीडियो चारों तरफ फैले यार। तो यार बस मैं जाते वक्त एक ही बात कहूंगा यार, चैनल को सब्सक्राइब कर रखो ताकि मैं ऐसे नए वीडियोस लाऊं तो तुम तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो मैं बोलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।